नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल स्वराज इंडिया में। मैं हूं आपका दोस्त रोहित प्रजापति और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक अत्यंत महत्वपूर्ण नुस्खा जो कि खांसी में, कैसी भी खांसी हो, कुकर खांसी, सूखी खांसी, बलगमी खांसी, कैसी भी खांसी हो, उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही कारगर है, जो कि बहुत लोग इससे फ़ायदा उठा चुके हैं और इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। बाज़ार से महंगी महंगी दवाइयाँ लाकर लोग सेवन कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। बच्चे इस बीमारी से बहुत परेशान हैं। हम इसको एक बीमारी ही कहेंगे, क्योंकि जब ये मौसम बदलता है तो ये अपने आप कुदरती आ जाती है। तो जब मौसम बदलता है तो हमें वैसे भी बच्चों का ध्यान रखना चाहिए और अपना भी ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, खांसी सबसे पहले आ जाती है, या जुकाम, सर्दी जुकाम बहुत जल्दी लगता है। सर्दी जुकाम लगने के बाद खांसी भी अपने आप आ जाती है। तो दवाइयाँ बाहर से अगर हम सिरप वगैरह लेते हैं, बहुत महंगी महंगी आती हैं और कभी कभी हमें उनसे कोई फ़ायदा भी नहीं होता। तो दोस्तों, इस खांसी का इलाज हमारी रसोई के अंदर ही है, लेकिन अभी तक हमें इसके इलाज के बारे में पता नहीं था कि हम भयानक से भयानक खांसी को कैसे इस लौंग से दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको यही एक छोटा सा नुस्खा बताने वाला हूँ कि हम भयानक से भयानक खांसी को इस लौंग के द्वारा कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो निवेदन है आपसे कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जो कि मैं आपसे जुड़ा रहूं और आप मुझसे जुड़े रहें। मेरी माताओं, बहनों और मेरे बुज़ुर्गों से भी मेरा निवेदन है, आप भी वीडियो देखें और इसके माध्यम से फ़ायदा उठाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो दोस्तों, मैं आज आपको बताता हूँ इस लौंग के फ़ायदे के बारे में कि ये खांसी में इसका कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे दवा बनानी है और कैसे उसका इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें लेनी है लौंग। लौंग लेने के बाद हमें इस लौंग को तवे पर डालकर भून लेना है। इतना भूनना है कि ये इतनी हार्ड हो जाए कि हम इसका आसानी से पाउडर तैयार कर सकें। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मैंने पाउडर पहले से ही तैयार किया हुआ है। तो दोस्तों, पाउडर तैयार करने के बाद आपको क्या करना है कि उसके बाद आपको किसी अच्छी कंपनी का शहद ले लेना है, या फिर अगर आपके पास ओरिजिनल शहद हो, तोड़ा हुआ जंगली शहद, वो सबसे ही अच्छा होता है। नहीं तो आप किसी भी कंपनी का शहद, अच्छा शहद ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, हम बाहर से जो भी जितने भी शहद खरीदते हैं, वो चाहे कितनी भी अच्छी कंपनी का हो, उसमें शुगर की मात्रा आपको ज़रूर पाएगी। लेकिन अगर आप ओरिजिनल शहद अगर आपके पास है, तो आप अगर उसका इस्तेमाल करते हैं तो वो एकदम ही ओरिजिनल होता है, उसमें शुगर नहीं होती और बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आप किसी भी कंपनी का शहद इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसे इसका सेवन करना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले एक बाउल लेना है छोटा सा। मैं आपको एक टाइम की खुराक के बारे में बताऊंगा। आपके के कितनी भी भयानक खांसी हो तो आप इसका दिन में 3 बार सेवन करना, वो मैं आपको बताता हूँ। कि पहले तो मैं बताता हूँ कि ये आपको तैयार कैसे करनी है। सबसे पहले थोड़ा सा पाउडर आपने लेना है। जैसा कि मैंने 2 चुटकी पाउडर लिया है। मैं एक टाइम की खुराक बना के दिखा रहा हूँ आपको।
शहद लेना है। एक चम्मच शहद इसमें डालिए। फिर हमें अच्छी तरह से इसे मिला लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, आपके सामने दवाई तैयार हो चुकी है। अब आप इसका सेवन, ये जो मैंने अभी दवाई बनाई है, ये 2 टाइम की दवाई बन गई है। तो आपको ये सुबह चाटनी है दवाई, दोपहर में चाटनी है और शाम को चाटनी है। या फिर अगर आपके किसी भी बच्चे को खांसी से परेशानी है, खांसी से बहुत पीड़ित है बच्चा, तो आप उसको भी इसी तरह से दवाई दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और कोई नुकसान बच्चे को या आपको नहीं पहुंचेगा। ये बहुत ही अच्छी दवाई है और बहुत ही अच्छी औषधि है। तो दोस्तों, आप इसका सेवन 3 टाइम कर सकते हैं और बस ये आपको इस तरह से बनाकर चाट लेनी है। आपकी भयानक से भयानक खांसी भी दूर हो जाएगी। ये नुस्खा बहुत ही लोगों पर आजमाया हुआ है और आज भी वो लोग इसका सेवन कर रहे हैं और वो बाहर से सिरप नहीं खरीदते हैं। अगर उनको खांसी हो गई है तो सीधा अपने घर में ये बना लेते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। आप इसको एक बार, जैसे कि आपको बार बार बनाने में दिक्कत है तो आप इसको एक बार में बनाकर भी रख सकते हैं। जैसे कि आपने बहुत सारा पाउडर, जैसे कि मैंने ये कर रखा है, बहुत सारा पाउडर ले लिया और एक शीशी में शहद और इसको मिलाकर बनाकर रख दिया, तो आप इसका बार बार सेवन कर सकते हैं और भयानक से भयानक खांसी से तुरंत राहत पा सकते हैं। आपको कैसी भी खांसी हो, एक दिन में पूरा आराम मिल जाएगा। लेकिन आप इसका सेवन छोड़े नहीं, कुछ दिन तक इसका सेवन करें। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपका जो अंदर कफ जमा हुआ है वो कफ सब बाहर हो जाएगा और आपको बहुत राहत मिलेगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है या फिर समझ में आया है कुछ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जो कि मैं आगे भी आपसे जुड़ा रहूं और आप भी मुझसे जुड़े रहें। मेरी माताओं, बहनों, बुजुर्गों से भी निवेदन है, आप भी वीडियो देखें और इसके माध्यम से फ़ायदा उठाएं और अपने बच्चों को इस दवाई का सेवन कराएं। तो दोस्तों, निवेदन है आपसे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ साथ एक सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन बना हुआ है, उसे भी तुरंत दबा लें, जो कि सबसे पहले आप मेरी वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, बहुत ही जल्द मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।